बारिश के दिनों में छोटे बच्चे को कफ कोल्ड थ्रोट इन्फेक्शन की समस्या अधिकांश देखी जाती है। हम लोग तरह तरह के ऑइंटमेंट का मसाज करते हैं लेकिन रिलीफ नहीं मिलता है। आज हम लोग घरेलू नुस्खे से बनाया हुआ एक ऐसा तेल बताते हैं जिसे लगाने से तुरंत कफ कोल्ड और चेस्ट कंजेशन में आराम होगा। सरसों के तेल 50 ग्राम में हाफ टी स्पून मेथी का दाना और 5 से 7 लहसुन की कलियां, 7 से 8 लौंग और हाफ टी स्पून अजवाइन को लेकर उसे अच्छी तरह से खौला लीजिए। जब यह पूरी तरह से जल जाए तो इसे छानकर बच्चे के चेस्ट पे मसाज कीजिए और मसाज के बाद पान की पत्ती को गर्म करके उससे सेकाई कीजिए, तुरंत राहत मिलेगा।